सिर्फ हैदराबादी रडर बनता है, मालूम है ना। आज हम करेंगे बफिंग किट की अनबॉक्सिंग और बफिंग गाड़ी पे अपनी अपनी जो रॉयल एनफील्ड पे जो क्रोम होता है इंजन पे उसको बफिंग करेंगे। और वो किट है काफी किट यहाँ है, वो किट है ये, वो किट है ये। और इसको मैंने कहाँ से मंगाया, कितने में मंगाया, सब आगे डिटेल दूंगा। यू चलो इसकी अनबॉक्सिंग। There you keep hanging chair. So gear is starting up. Yeah. इसके अंदर हम लोग लाए पूरा बफिंग किट का सामान। इसमें है 2 पैड्स। ये है ग्रीन कंपाउंड निकल पाउडर, और ये 2 बफिंग पैड्स और एक स्क्रू जो अपनी एलेंकी में स्क्रू जो अपने ड्रिलिंग मशीन में फिट होगा। इसको डालना है कॉर्नर नीचे एक और इसके ऊपर स्क्रू अटैच। सो अच्छे से टाइट कर लेना तो खुलेगा तो प्रेशर नहीं इंजन में ये ग्रीन कंपाउंड रश्मि
बफिंग हो गई। अब जो है वो है तीसरा पार्ट जो आप लोगों को बताना है कि ये मैं कहाँ से लिया, किधर से लिया। चलो और देखते हैं मैं कहाँ से लिया। हेलो फ्रेंड्स, मेरा राइडर्स में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो बफिंग के ऊपर ही रहेगी, जो आप लोग बहुत पसंद कर रहे हो। ये है मेरा राइडर्स, जो एक यूट्यूबर है, वो कंपाउंड सेल करते हैं, बफिंग पैड कंपाउंड और निकल पाउडर। तो मैं इनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाके इनकी वीडियो देखिए। अगर आपको मंगाना है तो इनसे मंगा सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए कीप रॉकिंग, कीप वॉचिंग हैदराबादी राइडर।